हेलो बच्चों, चलिए इस सवाल को करते हैं। तो सवाल है कि बॉब बेबी मूव्स विगरसली रिस्पॉन्ड्स टू द टच एंड लाउड एंड नॉइस, swallows amniotic fluid and urinates during which week of development? ए है 20 वीक, बी है 24 वीक, सी है 26 वीक या डी है 28 वीक्स। तो चलिए सबसे पहले लिखते हैं प्रेगनेंसी वीक, प्रेगनेंसी का वीक और उसकी एक्टिविटी का एक कॉलम बनाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले लिखते हैं कि 12th वीक में होता है क्या। स्टार्ट करते हैं 12th वीक से। तो इस वीक में क्या होता है कि देर इज ए पॉसिबिलिटी कि जो है ना, बेबी swallows amniotic fluid, possibility of babies swallowing amniotic fluid। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं 13th वीक पे। इस वीक में क्या होता है ना कि जो बच्चा जो होता है ना, बेबी होता है ना, वो मूव करता है लेग्स और आर्म्स इन रिस्पॉन्स टू द स्किन टच। ठीक है, तो बेबी vigorously moves legs and arms and can respond to the skin touch। नेक्स्ट आते हैं हम 14th to 20th वीक में। इस वीक में क्या हो रहा है कि माँ को पहली बार पता चलता है वो अपने बच्चे का मूवमेंट। ठीक है, दिस इज द फर्स्ट टाइम फर्स्ट परसेप्शन फर्स्ट परसेप्शन ऑफ fetal movement by mother। नेक्स्ट है आपका बाय 28th वीक। जो है ना कि और जो बेबी है ना, वो मतलब कि रिफ्लेक्स शो करना चालू कर देता है। और बेबीज बेबीज shows startle reflex। जैसे कि आपका जैसे कि आपका अ, जैसे कि आपका एक लाउड नॉइस आया या फिर सडन मूवमेंट हुआ या फिर सेंसेशन बाय फॉलिंग हुआ, तो उस दौरान क्या होता है ना कि जो है ना, बेबी जो है ना, वो रिफ्लेक्स शो कर देता है बाय लाउड नॉइस by loud noise, sudden movement या फिर आपका हो गया सेंसेशन ऑफ फॉलिंग। तो ये जो भी इंफॉर्मेशन हमें मिला है तो उसके हिसाब से 28 वीक इज द राइट आंसर कि बेबी मूव्स विगरसली, रिस्पॉन्स द टच एंड लाउड नॉइसेस, swallows amniotic fluid and urinates during 28th वीक of development।